आवश्यक सूचना यूट्यूब चैनल एवन मेडिकल ट्रक पर दवाइयों की संबंधित जानकारी के लिए वीडियो अपलोड की जाती है। किसी भी वीडियो में खुद से दवा लेने के लिए सलाह नहीं दी जाती। किसी भी प्रकार की दवा खाने से पहले डॉक्टर से सलाह अवश्य ले। यदि कोई भी व्यक्ति वीडियो देखकर खुद से दवा लेता है तो वह स्वयं किसी भी प्रकार के नुकसान का जिम्मेदार होगा। धन्यवाद। हेलो दोस्तों, वेलकम बैक ऑन माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त सुमित सैनी। आज मैं आपके लिए लाया हूं कफ से रिलीफ की फुल ट्रीटमेंट, जो इसे हम हिंदी में खांसी भी बोलते हैं। तो दोस्तों, चलिए जानते हैं कफ के बारे में। कफ गले या लंग्स के इन्फेक्शन के कारण उत्पन्न होता है। यह अपने आप में कई डिसीज ना होकर दूसरे डिसीज का सिम्टम्स होता है। जानते हैं इसके कुछ कारण, जो कि इसके खराब गला होना, सर्दी जुकाम होना तथा काली खांसी, कुकुर खांसी, एलर्जी, दमा तथा क्षय रोग होना, पुराना श्वसनीय शोथ होना, ये कुछ इसके कारण हैं। जैसे कि मैंने आपको बता दिया, यह कई खांसियों का सिम्टम्स होता है दोस्तों, बीमारियों का सिम्टम्स होता है। तो चलिए जानते हैं इसके कुछ टाइप्स वगैरह। खांसी आमतौर पर 3 प्रकार की होती है: सूखी खांसी, बलगम वाली खांसी तथा काली खांसी। तो दोस्तों, पहले चलते हैं, जानते हैं सूखी खांसी के बारे में। गर्म वस्तुओं का काफ़ी अधिक यूज तथा असावधानी के कारण लंग्स में कफ उत्पन्न होकर सूख जाता है, जिससे कि हमें खांसी वगैरह होती है। इस प्रकार की खांसी में बलगम नहीं आता तथा बहुत खांसने पर थोड़ा सा म्यूकॉस बाहर निकलता है। इसमें कि पेशेंट के चेस्ट में दर्द वगैरह सा कुछ होने लगता है। इसमें लंग्स के दोनों स्तर कहीं कहीं चिपचिपे हो जाते हैं तथा साथ ही सर में दर्द रहता है। इस प्रकार के कफ में साई साई की आवाज़ हमें सुनाई देने लगती है। इसमें खांसी बार बार उठती है, खांसते वक्त काफ़ी पेन होता है। तो चलिए दोस्तों, अब जानते हैं हम बलगम वाली खांसी के बारे में। इस प्रकार की खांसी में स्पुटम आराम से और अधिक मात्रा में बाहर निकलता है। आमतौर पर 1-2 दिन ड्राई कफ रहने के बाद रेस्पिरेटरी सिस्टम की म्यूकोस मेम्ब्रेन में सेंसिटिव हो जाता है, जिससे कि म्यूकोस या बलगम ज़्यादा निकलने लगता है। तो अब जानते हैं हम बलगम काली खांसी के बारे में। काली खांसी एक इन्फेक्शन डिसीज है। यह कम्युनिकेबल की वजह से होती है, जिसमें खांसते वक्त कफ आता है तथा सांस लेते वक्त वो की आवाज़ सुनाई देती है। काली खांसी अधिकतर किसी दूसरे पेशेंट जो कि काली खांसी से प्रेरित है, उसके की वजह से हमें खांसी हो जाती है। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं इसके कुछ इंट्रोडक्शन के बारे में। कफ के वास्तविक कारण का पता लगाकर ही उसका ट्रीटमेंट शुरू करना चाहिए, जिसमें हल्का गर्म पानी पीना चाहिए, पेशेंट को फुल बेड रेस्ट देना चाहिए तथा पेशेंट को स्मोकिंग तथा अल्कोहल बिल्कुल ही नहीं देना चाहिए, और उसको बिल्कुल ही स्पाइसी तथा फ्राइड फूड बिल्कुल ही अवॉइड करना चाहिए। पेशेंट को न्यूट्रिशन रिच डाइट देनी चाहिए, जिसमें कि फुल न्यूट्रिशन हो। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं कुछ ट्रीटमेंट के बारे में। हम अगर किसी पेशेंट को ड्राई कफ हो तो हम उसको एस्कॉर्टिल डी के नाम से सिरप आता है, जिसमें कि डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन हाइड्रोक्लोराइड और फिनामाइन हाइड्रोक्लोराइड तथा क्लोरोफिनामाइड मैलेट साल्ट होता है। इसकी 1 चम्मच सुबह शाम दोपहर हम दे सकते हैं। अथवा हम इसकी जगह हम दूसरा सिरप भी दे सकते हैं, जिसको हम यूलेंटस नाम से यह सिरप आता है। इसकी 1 चम्मच सुबह शाम दोपहर हम दे सकते हैं। तथा हम एक और सिरप आता है जो कि इसकी बदले हम दे सकते हैं, जिसे हम गिलेंटस एल के नाम से जानते हैं, जिसमें कि लिवोक्लोफेनास्टीन फैंडिजोएट होता है। इसकी 1 बड़ी चम्मच सुबह शाम दोपहर पेशेंट को देना चाहिए। अगर बलगम वाली खांसी हो तो हमें पेशेंट को गिलेंटस बीएम नाम से जो सिरप आता है वह देना चाहिए, जिसमें टेबुटालाइन सल्फेट और ब्रोमाहेक्सेन नाम हाइड्रोक्लोराइड साल्ट होता है। अथवा हम उसको टैब भी दे सकते हैं, टैबलेट दे सकते हैं, जिसमें कि जो कि गिलेंटस बीएम नाम से टैब आती है, जो कि टेरब्यूटालाइन सल्फेट एंड ब्रोमाहेक्सेन हाइड्रोक्लोराइड साल्ट होता है। इसकी 1 गोली सुबह दोपहर शाम देनी चाहिए। तथा हम सिरप भी दे सकते हैं, जो कि टेस्टोन प्लस नाम से सिरप आता है, वो भी उसे हम दे सकते हैं। अगर काली खांसी हो तो हम गिलेंटस सीडी नाम से सिरप आता है, जिसमें कि कोडीन फॉस्फेट एंड क्लोरोफोमामाइन मैलेट साल्ट होता है। इसके साथ एंटीबायोटिक के तौर पर नोवामॉक्स 500 कैप्सूल दे सकते हैं, जिसमें कि एमॉक्सीसाइक्लिन ट्राईहाइड्रेट साल्ट होता है। 1 कैप्सूल सुबह शाम 5 दिन तक हमें देना चाहिए। अथवा हम इसके बदले एल्टॉक्सिन 500 नाम से टैबलेट आती है, हम उसको उसके बदले दे सकते हैं, जिसमें कि एरिथ्रोमाइसिन ऑस्टेलेट साल्ट होता है। इसकी 1 गोली सुबह शाम 5 दिन तक वैसे ही देनी है। अथवा हम लेवोफ्लॉक्सासिन 500 टैबलेट दे सकते हैं, जिसमें कि लेवोफ्लॉक्सासिन 500 mg साल्ट होता है। 1 गोली सुबह शाम 5 दिन तक हमें पेशेंट को देनी चाहिए। अगर दोस्तों कॉल या
बॉडी एज तथा बुखार हो तो हम पेशेंट को सोलवेन कॉल्ड टैबलेट दे सकते हैं, जिसमें कि पैरासीटामोल 500 mg तथा फिनाइल फ्रानाइन हाइड्रोक्लोराइड तथा क्लोरोफेनामाइड 2 mg होता है। एक गोली सुबह शाम हमें पेशेंट को देनी चाहिए। लेकिन अगर कफ ज़्यादा सर हो तो, कंट्रोल नहीं हो तो हम उसको मोनोसेफ 1 ग्राम इंजेक्शन देना चाहिए, जो कि एक एंटीबायोटिक होता है जिसमें कि सेफ्ट्रोक्सोन साल्ट होता है। हम इस इंजेक्शन को आईवी के तौर पर धीरे धीरे देना चाहिए। जरूरी सूचना, जिसमें कि उपयुक्त सभी प्रकार के उपचार के बाद भी अगर आराम ना मिले तो उस पेशेंट की इन्वेस्टिगेशन करानी चाहिए, जैसे कि स्पूटम एचबीएफ होता है, कल्चर होता है और ब्लड शुगर होता है, एचआईवी टेस्ट होता है, एक्सरे होता है तथा हीमोग्लोबिन और डब्ल्यूबीसी और ईएसआर जरूर करवाना चाहिए। तो दोस्तों, जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट कीजिए और मिलते हैं आपसे किसी नेक्स्ट टॉपिक पर।